हे पीपल, आज मैं Redmi 7 के ऊपर एक अनबॉक्सिंग वीडियो बनाने वाली हूँ। ये अमेज़ॉन से मैंने ऑर्डर किया था एक पैकेज Redmi 7 का। वो जस्ट इसी पैकिंग में आया था। ये इसके अंदर बॉक्स है एंड साथ में बिल दिया गया था मुझे। ये बिल है एंड ये बॉक्स में सील ब्रोकन नहीं रहना चाहिए। इसमें 2 सील है, एक इधर ऊपर में है एंड दूसरा इधर नीचे में है। दोनों सील को काटने के बाद यू कैन ओपन द बॉक्स। सबसे ऊपर खोलते ही बॉक्स में आपको मिलेगा मोबाइल का कवर एंड देन मोबाइल, जिसमें इसके फीचर्स लिखे हुए हैं। 15.9 सेंटीमीटर का स्क्रीन है, डुअल कैमरा है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाला कैमरा है, AI डुअल रियर कैमरा एंड सबसे अच्छी बात है 4000 mAh का बैटरी है। ये आपका USB केबल है एंड ये चार्जिंग प्लग जो रहता है वो है। इसमें USB केबल को लगा के यू कैन चार्ज। एंड जो कवर वाला बॉक्स था, मोबाइल के कवर वाला जो बॉक्स था, उसमें पिन लगा हुआ है एंड दिस इज़ द कवर। क्योंकि मेरा एक्लिप्स ब्लैक कलर का मोबाइल है तो कवर भी मुझे उसी कलर का मिला है। वो यूज़र गाइड था एंड ये पिन है जिससे सिम को निकाल सकते हैं। इसमें चेंजेबल बैटरी नहीं है तो इसलिए अब जब हम लोग स्विच ऑन करते हैं मोबाइल को तो हम देखे थे 63% बैटरी था उस समय ऑन करते समय। इसका MIUI 10 है। रेडमी में एक अच्छा चीज़ है, यू कैन अपडेटर रहता है उसमें। तो लैंग्वेज चूज़ करने का पहले आया सेटअप में, देन रीजन मतलब आपका कंट्री, देन कनेक्ट किया मैंने अपने नेटवर्क से। टर्म्स एंड कंडीशंस, यू हैव टू अग्री टू इट व्हाटएवर। देन सिम कार्ड अभी मैंने नहीं लगाया है। आई एम जस्ट कंप्लीटिंग दिस सेटअप राइट नाउ। बस थोड़ा सा टाइम लेगा। फिंगरप्रिंट सेंसर भी है पीछे में। पासवर्ड सेट करने का आया जिसका मैंने स्किप किया। एडिशनल सेटिंग्स भी स्किप किया मैंने। 2 थीम बेसिक दिया रहता है। सेटअप कंप्लीट हो गया है। थोड़ा टाइम लेगा एप्स को लोड करने में। इसको फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं हम वीडियो को। ओके, सो दिस इज द फर्स्ट पेज। कीबोर्ड चूज़ करने का ऑप्शन आता है जिसमें इंग्लिश इंडिया आई हैव चोज़न। टर्न डाउन मेन्यू में ऑप्शंस बहुत सारे हैं, लाइक मोबाइल नेटवर्क, वाईफाई, टॉर्च, स्क्रीनशॉट एक्सेट्रा। इसके अलावा फर्स्ट पेज में टूल्स दिए हुए हैं। MI के टूल्स बहुत अच्छे रहते हैं, लाइक इसमें स्क्रीन रिकॉर्डर भी रहता है इनबिल्ट, तो आपको कोई स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऐप नहीं चाहिए। ये गूगल के ऐप्स, और इसके अलावा मोर ऐप्स।
जितने आपको बेसिक ऐप चाहिए वो सब हैं ऑलरेडी इसमें। एमआई के कुछ बहुत अच्छे ऐप्स जो मुझे पसंद है वो हैं स्क्रीन रिकॉर्डर, इसका म्यूज़िक ऐप भी अच्छा है, मुझे पर्सनली पसंद है। एंड एमआई का रिमोट, ये सेटिंग्स मैंने खोला, इसमें अबाउट द फ़ोन में यू कैन सी द डिटेल्स अबाउट द फ़ोन, एंड्रॉयड का वर्जन, मॉडल का नाम, सीपीयू, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, रैम 2 GB का है, मेरा वाला 2 GB वाला है, 2 GB 32 GB वाला। ये सेटिंग्स के सारे ऑप्शन। एमआई में सेकंड स्पेस का ऑप्शन रहता है, यू कैन हैव 2 स्पेस इन द सेम मोबाइल। अभी एक वीडियो मैं दिखाऊंगी आपको, लाइक एप्लीकेशन ऑफ अ वीडियो इन दिस मोबाइल, जिससे आपको साउंड एंड पिक्चर क्वालिटी का कुछ अंदाज़ा हो जाएगा। सवाल कर गेली दे किन्ने मरदे ने ते किन्ने पहला तुम्हारे हाथ में है नखरा तेरा नी हाय रे तेरे गब्बरू तुम्हारे आई होप अनबॉक्सिंग वीडियो ये वाला आपको पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।